आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही छोटी सी लेकिन बहुत कार आमद टिप शेयर करने वाली हूँ कपड़े हम लोग बड़ी मेहनत से प्रेस करके अलमारी में लटकाते हैं और अगले ही दिन जब निकालते हैं तो सारी प्रेस गायब अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप सब अल्लाह पाक आप सबको हमेशा खुश रखे आमीन अक्सर हम लोग जब बाज़ार से कपड़े प्रेस करवा कर लाते हैं तो वो तार वाले हैंगर्स पर होते हैं शुरू में तो वो ठीक लगते हैं लेकिन जैसे ही अलमारी में लटका लगाते हैं ना तो इनकी सारी प्रेस खराब होना शुरू हो जाती है या फिर अगर हम बाद में घर में प्रेस करके कोई कपड़ा इन तार वाले हैंगरों में लटकाते हैं तो भी वही प्रॉब्लम होती है मैंने ना बार बार ये मसला देखा फिर मैंने एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट किया और यकीन करें नतीजा ज़बरदस्त था आज की वीडियो में मैं वही आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी टिप जो ना सिर्फ़ आपके कपड़ों की प्रेस देर तक बरकरार रखेगी बल्कि आपके पुराने हैंगर्स को भी बहुत कारद बना देगी तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये वो चीज़ है जो शायद आपने पहले कभी नहीं देखी होगी मैं अब आपको आपके साथ शेयर करती हूँ ये वही एक तार वाला हैंगर है जो बाज़ार से हम लोग लेकर आते हैं और देखें जब इस पर सर्दियों में खसूस जब भारी हैवी कपड़े होते हैं मर्दों के जैसे खद्दर के हो गए शॉलें हमारी होगी तो उसकी प्रेस बीच में से ख़राब हो जाती है ये देखें ये वही हैंगर्स हैं और मैं ये जब भी आ, कपड़े बच्चों के या हस्बैंड के प्रेस होकर आते हैं ना बाजार से तो मैं ये अलहदा करके रख लेती हूँ ये पाँच ले लें छः ले लें मेरे पास थे पड़े हुए बारह थे तो मैंने छः छः के बना लिए अब जनाब ये देखें इसको बीच में से मैंने जोड़ लिया है ताकि ये हिले ना और बस ये सिंपल सी टेप है इसी को मैंने इसके दरमियान में दो तीन दफ़ा लपेटा है ताकि मज़बूती से ये ना जुड़ जाए आपस में हिले ना और ऐसे ऐसे बस इसको करते जाएं और लपेटते जाएं इन सब को एक लाइन में बराबर करके रखें ताकि इनका शेप सीधा रहे फिर एक मजबूत टेप मैं यहाँ पे सिंपल टेप का इस्तेमाल कर रही हूँ आप चाहें तो क्लोथ टेप या ब्राउन जो पैकिंग टेप होती है वो लगा सकते हैं ख़ास तौर पर दरमियान वाले हिस्से को अच्छी तरह से कवर करें ताकि मजबूती से जुड़ जाएं ताकि कोई शार्प एज या गैप ना बचे इसको देखकर ना मुझे एक वो स्टोरी भी याद आ जाती है जो आपने भी शायद बचपन में सुनी होगी जैसे वो एक लकड़हारा होता है और उसके बच्चे होते हैं तो वो आपस में लड़ाई झगड़ा करते रहते हैं तो वो कहता है एक दिन मरने से पहले कहता है कि एक एक लकड़ी लेकर आओ और सब लेकर आते हैं एक एक लकड़ी और वो कहता है अब इसको अलहदा लहदा तोड़ो तो वो तोड़ते हैं एक एक लकड़ी होती है ना वो आसानी से तोड़ लेते हैं और फिर वो कहता है कि इन सारी लकड़ियों को जमा करो और फिर अपने हर बेटे से कहता है कि इस जो कट्ठी जुड़ी हुई लकड़ियाँ हैं इनको तोड़ो तो वो नहीं टूटती तो <laughs> ये हैंगर बनाते हुए ना ये भी स्टोरी मेरे जेर में आ गई थी कि अगर ये एक हैंगर अकेला होता ना तो इस ये किसी काम का नहीं था यानी कि कपड़े इसमें जब भी हम इस्त्री करके रखते हैं वो उस सारी उसकी प्रेस आयरन ख़राब हो जाती थी तो मैंने अब इनको इकट्ठा किया है तो अब ये मजबूत बन गई हैं अब देखें हमने ऐसे भी तो इधर उधर फेंक नहीं होते हैं जब भी प्रेस करके कपड़े जो बाज़ार से आते हैं निकाले कपड़े पहने और ये हैंगर इधर फेंक दो उधर फेंक दो तो मैंने बस इन्हीं को जनाब इकट्ठा किया और टेप में लपेट के मजबूती से एक यूज़फुल चीज़ बन गई हमारे और मेरे तो खैर बच्चे बड़े हैं और क्या कहते हैं आप इसमें छोटे बच्चों के कपड़े जो है ना बासानी लटका सकते हैं और प्लास्टिक के जो दूसरे होते हैं वो तो ऐसे टूट भी जाते हैं ये इनका टूटने का भी कोई डर नहीं है और यूज़ में भी एक चीज़ आ जाती है इधर उधर भी तो ये पड़े ही रहने हैं अगर हम इसे इस्तेमाल कर लें एक टेप की मदद से कोई इतना ये हैवी काम भी नहीं है जस्ट आपने टेप ही लपेटनी है और करना भी क्या है और एक यूज़फुल चीज़ बन गई मैं तो ऐसे ही करती हूँ जब भी बाज़ार के कपड़े आते हैं मैं इन हैंगरों को जमा करती रहती हूँ आप छः का बना लें सात का बना लें या अगर कोई ज़्यादा ही हैवी कपड़े हैं तो दस दस का भी बना के और उसके ऊपर टेप लपेट लें बस इतना सा काम है कोई इसमें वो नहीं है मुश्किल भी नहीं है जस्ट दो मिनट लगते हैं और ये देखें मैं अब आपको ये बना के दिखा रही हूँ ये देखें अब इसकी ना जो जब मैं अलमारी में इसको लटकाऊँगी क्योंकि काफ़ी सारे कपड़े होते हैं ना तो जब आ, ये अंदर वो खींचे जाते हैं कपड़े जब हम इनको हैंग करते हैं ना तो यहाँ से फिर इसकी दरमियान में आयरन इसकी यहाँ से ख़राब नहीं होगी ऐसी बिल्कुल ये स्ट्रेट रहेगी मैंने अलमारियों में भी आपको लगा के दिखाती हूँ कि मैंने ये सारे सर्दियों के कपड़े प्रेस किए थे अब इनको हैंगरों में भी रखा हुआ है डाल रही हूँ और अब मैं इनको आपको अलमारियों में लगा के भी दिखाऊँ देखिए कि ये कितना मजबूत बन गया अब ये जस्ट इसके अंदर मैंने छः हैंगर डाले हैं ये देखें ये मेरे हस्बैंड जी के कपड़े हैं ये सारे मैंने प्रेस किए हैं ये खद्दर के उनके सर्दियों के कपड़े हैं अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब और कमेंट्स ज़रूर किया करें ये आप तो आपकी तरफ से एक ना क्या कहते हैं हमारे लिए प्यार ही होता है और क्या जाता है एक बटन को प्रेस करने में आपका क्या जानना है बस ज़रा ये होता है कि मुझे मोटिवेशन मिलती है कि मैं मैं और ऐसी वीडियो कोई बनाऊँ तो आपके साथ शेयर करूं आप ही तो फैमिली हैं हमारी और बस मैंने ये छोटा सा एक एक्सपेरिमेंट किया था मैंने कहा चलो मैं अपनी बहनों के साथ भी इसको शेयर करूं क्योंकि सर्दियों के जो कपड़े होते हैं ना वो काफ़ी हैवी होते हैं खद्दर के और जर्सियाँ स्वेटर हो गए इसमें जो मर्जी आप अपना कर लें हैंग और बेकार भी तो पड़े ही रहने ना तो अगर हम इसी चीज़ को अपने इस्तेमाल में ले आएँ तो क्या जाता है और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा फेज़